हाँ दोस्तों, आज हम लोग एक चाइना का मोबाइल है जो कि मोबाइल का नाम है आई स्मार्ट कीपैड वाला मोबाइल है। इसमें मोबाइल शॉर्ट हो चुका है। चलिए हम लोग इसको आज चलिए हम लोग इसमें से मल्टीमीटर के द्वारा भी चेक करेंगे और लाइट टेस्टर के थ्रू से भी चेक करके देखेंगे कि ये मोबाइल शॉर्ट कैसा है। ठीक है, और उसको सोल्यूशन कैसे किया जाता है। चलिए पहले मैं लाइट टेस्टर से चेक करके दिखाता हूँ आप लोगों को। ओके, चलिए मैं पहले शॉर्ट चेक करता हूँ इसका शॉर्ट है कि नहीं है। चलिए मैं माइनस प्लस पर रखा है या इसमें रखा और ग्राउंड में भी रखा, तीनों में लाइट जल रहा है। ठीक है, इसका मतलब ये मोबाइल शॉर्ट बता रहा है। ठीक है, और मल्टीमीटर को बीप मोड में रखेंगे। बीप मोड में रखने के बाद इसको ब्लैक को ग्राउंड में और रेड वायर को या तीनों पॉइंट में लगा कर देखेंगे कि यहाँ पर तीनों, अगर मोबाइल शॉर्ट है तो तीनों में भी देगा, अगर नहीं है तो दो में देगा। तीनों तीनों में से दो में से देगा, लेकिन एक प्लस वाला आइकन पर नहीं देगा। ठीक है, अगर तीनों में दे रहा है तो मोबाइल शॉर्ट है। प्लस यहाँ पर हम लोग को तीनों में दे रहा है, ये मोबाइल ऑटोमेटिक शॉर्ट है। ठीक है, चलिए अब इसको हम लोग चेक करेंगे कहाँ पर फॉल्ट है। पहले हम लोग नॉन पोलर को चेक करके देखेंगे। चलिए मैं नॉन पोलर को चेक करता हूँ। सॉरी, ये गलत है। चलिए एक साइड में जलना चाहिए भाई। ठीक है, नॉन पोलर के एक साइड भाग में जलेंगे, एक भाग में नहीं जलेंगे। अगर दोनों साइड में जल रहा है तो वह क्या बता रहा है, शॉर्ट बता रहा है। ठीक है, अगर वो शॉर्ट है तो उसको वहाँ से हटा देंगे। चलिए जहाँ जहाँ भी नॉन पोलर आप लोगों को दिखाई दे रहा है या हमें दिखाई दे रहा है, वहीं पर मैंने चेक कर रहा हूँ। ठीक है, यहाँ पर मैंने दिखाई दिया हमें कि यहाँ पर शॉर्ट है। ठीक है, दोनों पॉइंट पर यहाँ पर दोनों साइड से शॉर्ट बता रहे। देखिए मैंने जूम करके दिखा रहा हूँ आप लोगों को, मैंने कोशिश कर रहा हूँ दिखाने के लिए। ठीक है, देखिए ये वाला नॉन पोलर, ठीक है, ये वाला नॉन पोलर दोनों साइड से बल्ब रेड वायर जल रहा है, इसका मतलब वो शॉर्ट है। तो उसको हम लोग क्या करेंगे, वहाँ से उठा के निकाल देंगे। ठीक है, अब फिर से चेक कर लेते, देखिए इधर से भी और उधर से भी। ठीक है, चलिए देखिए इसमें एक साइड जल रहा है, एक साइड नहीं जल रहा है। ठीक है, अब इसको हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से उठाएंगे। ठीक है, अब इसमें मल्टीमीटर में भी चेक कर लेते हैं हम लोग। ठीक है, कि यहाँ से भी भीप दोनों दोनों साइड से भीप देगा। ठीक है, ऐसे टच करके रखेंगे तो भीप देगा। अगर भीप दे रहा है तो ये शॉर्ट बता रहा है। ठीक है, अगर भीप नहीं देता तो वो नॉन प्लस सही है। चलिए हमें उसको सोल्डरिंग आयरन के थ्रू से उसको हटाएंगे या फिर हीटर गन के साथ उसको हटाएंगे। लेकिन मैंने यहाँ बहुत ही आसानी से मैंने इसको उठा दिया है। ठीक है, उसको अच्छा से कहीं जैसे इसको टच नहीं होना चाहिए, अगर वो टच हो रहा है तो फिर से शॉर्ट होने का सिग्नल बता देगा या मोबाइल ऑन नहीं हो पाएगा। तो मैंने अपने थिनर से इसको साफ़ कर लिया, क्लीन कर लिया है। आप भी अपना कोई भी इस्तेमाल करते हैं तो थिनर उससे आप साफ़ कर सकते हैं। अगर इस वीडियो को अच्छा लगेगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए मैंने इसको चेक करा उल्टे किया कि ये शॉर्ट फिर से बता रहा है क्या। देखिए यहाँ माइनस में जल रहा है, ग्राउंड में यहाँ पर नहीं चल रहा है। ठीक है, ये मोबाइल तो हो गया, शॉर्ट फुट चुका है। ठीक है, और देखिए यहाँ से भी इसमें से हमें बीप का साउंड नहीं देगा, पहले दे रहा था अभी नहीं दे रहा है, अभी इसमें देगा और माइनस ग्राउंड में भी देगा। ठीक है, प्लस पर नहीं देगा, इसका मतलब ये मोबाइल सही हो गया। चलिए हम इस मोबाइल को अब ऑन कर लेते हैं।
Tamam, şimdi de और ये देखिए ये ऑन हो चुका है। ठीक है, प्लीज़ इसको जो सब्सक्राइब नहीं किए हैं उससे अनुरोध कर रहा हूँ कि प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और शेयर करें, कमेंट करें। थैंक यू गाइस।